This is Amit from Alliance Softech. As the Kokra post reporter briefly tells him about the fictitious Netaji who wants to create a popular social media profile for himself, Amit promptly tells the reporter that what he needs to do is buy likes on Facebook to start the campaign. There is no hesitation on part of Mr. Amit. The idea of buying likes to make a political leader popular on the internet seems perfectly fine to him. Amit tells the reporter, आप लाइक्स खरीद लीजिए, इसमें देखना पड़ेगा कितना प्राइस है, तो वो आप परचेज कर लीजिए। ये तो देखिए हमें नहीं मालूम, हमें तो सिर्फ हमें ये चाहिए, हमें हमारे साथ ऐसे लोग बोलेंगे जिनको तो हमारे, अब देखिए आपने यहाँ पे दिखा दिया, ऐसे ही हमारी साइट पर जाएगा कि हमारे साथ 1 लाख लाइक्स आ गए, 2 लाख लाइक्स आ गए, नहीं वो लाइक करने के बाद आएगा ना, ऐसे नहीं आएगा ना, अगर तो ना या तो आप लाइक खरीद लीजिए, तो खरीदो में हम तो मना कर रहे हैं, हम तो मना कर रहे हैं यार। हाँ तो वो फिर खरीद लीजिए सर, वही तो मैं करने के लिए आया हूँ, मुझे क्या पता, लाइक मिल जाता है, खरीद भी हो जाता है। हाँ तो आप मुझे बता दीजिए, आप इसमें देखना पड़ेगा कितना कॉस्ट है, तो वो आप परचेज कर लीजिए। Amit has given the idea and now moves ahead and shows the reporter just where the likes for Facebook can be bought. He shows one online deal where 10,000 worldwide fan followers can be bought for just $160. USA fan, worldwide fans, country target fan. ये कौन है, हमें क्या पता होगा जो देगा, अच्छा कोई ऐसे बेच रहा है, मतलब अपने लाइक्स बेच रहा है, अच्छा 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 क्यों है ये बेच रहा है, तो ये सारे कुछ देखिए, सर्टिफिकेशन ये सारे कुछ लगा रखा है, इसका टर्म एंड कंडीशन सारे कुछ होगा, ये नहीं क्या बेच रहा है, ये अपना फैन बेच रहा है, जैसे मैं 1,000 फैन बना लिया, मैं अपना 1,000 फैन बेचना चाहता हूँ, या इस तरह से करके दिए। अच्छा अब आप समझाए ना, हाँ। मतलब मान लीजिए जैसे कोई आदमी है सेलिब्रिटी है, हाँ। उसके पास में उसके जैसे मेरे पास 1,000 फैन है, हाँ मेरा सर्किल में फ्रेंड लोग है, ठीक ठीक है, अब ये आप खरीदिएगा 1,000, वो क्या करेगा सबसे लाइक करवा देगा। ओके तो आप मुझे उसे पेमेंट करनी है, हाँ, मान लो अगर आपके पास में 5,000 आदमी है तो आप उनसे खरीदवा देंगे मुझे, हाँ, तो आप कितने करा देंगे मेरे लिए नवंबर तक, ये बताइए आप मुझे, ये नहीं नहीं मुझे नवंबर तक अमाउंट, मुझे इसे बच्चों अमाउंट बताइए आप, ये जैसे ही इतना देखिए 1,000 फैन है, $25 लग रहा है, ठीक है तो जितना आप बोलिएगा, $10,000 कितना, 160 डॉलर, 10,000 But Mr. Amit is not very good at marketing his company's skills at social media marketing. The real negotiator and campaign planner seems to be this man, Arin Sangwan, who makes a late entry and immediately senses that a big party is looking for a campaign designer. He quickly outlines a social media campaign and then comes straight to the point, amount and mode of payment. Even before the reporter can suggest it, Mr. Sangwan says that cash payments will be best for both the parties and that it will make both his company and Netaji comfortable. पेमेंट कैसे लेंगे आप, कैश पूरा कैश लगा, कुछ आपको चेक में लिखाना दिखा दो, क्योंकि जो जो फेसबुक का लाइक्स है ना वो थोड़ा सा मामला दूसरा होता है, उसमें हम ट्रांजेक्शन नहीं दिखाते, अच्छा वो कैश में खरीदेंगे आप जैसे खरीदेंगे, नहीं कोई नहीं वो तो हमारे लिए कंफर्टेबल है सर, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ आपसे, आप हमारा काम आसान कर रहे हैं, हम अगर चेक से पेमेंट करेंगे तो हमें दिक्कत है, हमें दिखाना पड़ेगा कहीं ना कहीं आपको पेमेंट करिए।
When the reporter expresses Netaji's fears about the election commission discovering the actual payments made for the entire campaign, Mr. Sangwan explains how difficult it will be for anyone, including the election commission, to keep track of who is doing what in an online campaign, and that nothing will be traceable back to Netaji. It's strictly business from this point onwards. Sangwan capitalizes on the minor details ignored by the Election Commission. He tells the reporter that campaign restrictions imposed by the Election Commission are applicable to the candidate and his party and not the internet. In his words, aapki party ke upar hoga, Netaji ke upar hoga. Hamare upar thodi na Election Commission ke rule lagenge. Social media par website se agar promotion kara raha hai, to phir Election Commission kuch nahi kar sakta. Mr. Chief Election Commissioner of India, we seriously hope you are listening. Sangwan gives a flavor of the effortlessness of online campaigning to the reporter. At this juncture, once the reporter starts talking about cash transactions openly, watch how Mr. Sangwan becomes bolder and more confident. He reassures the reporter that he will easily handle any issues regarding payment or the election commission, and that he has dealt with such problems in the past. भेजता है आपको कोई लेटर या नोटिस भेज देता है हमारा काम है तो मतलब आप ये तो नहीं जानते हमने 2.5 लाख या 5 लाख रुपए दिए हमारा काम है नहीं ले रहे कैश पेमेंट क्यों ले रहे हम हम नहीं ले रहे ना वो हमारा काम है वो जो आपने बस हमने पेमेंट करी आपको 50,000 1 लाख आपको पता ही नहीं है कैश पेमेंट कुछ पार्ट चेक से कर सकते हैं 10,000 रुपए जो वेबसाइट के लिए वो भैया वेबसाइट पर भाई हमने वो वेबसाइट पर भाई भारत में प्रमाणित नहीं हो बोल जाता है मिनिमम हो जाता है कोई भी कर सकता है बाकी का पैसा कैश का बाकी वो सब आप काम करते हैं लक्ष्मी ठीक है ये पता नहीं चला हम इलेक्शन कमीशन के कंट्रोल में नहीं आते ठीक है वही मुझे जानना सिंपल बात है क्योंकि हम प्रिंट मीडिया नहीं है हमें कोई नोटिस वोटिस कोई नहीं आएगा आप प्रिंट मीडिया नहीं है आपने प्रिंट मीडिया में कोई ऐड नहीं ली आपके पास कोई ट्रांजेक्शन नहीं है आपका कोई कंट्रोल नहीं है अगर आपका कोई कार्य करता है या आपका कोई चाहने वाला अगर आपके बारे में पसंद करता है आपको तो उन पर आपका कोई कंट्रोल नहीं कोई भी सकता है कहीं भी ले सकता है सिंपल बात है और इसमें मैं आप जिस बंदे से बात कर रहे हैं राजीव जी वो 1.5 लाख रुपए बार काउंसिल ऑफ दिल्ली हाई कोर्ट उससे निकाल चुका है चक्कर में अच्छा आपने मैंने उनका एक डोमेन था बार काउंसिल ऑफ दिल्ली हाई कोर्ट की बार काउंसिल की बात कर रहा हूँ मतलब छोटी मोटी
सबमिट करो, वरना फिर आपका कोई कंट्रोल ब्लॉक हो जाएगा, सही ब्लॉक हो जाएगा। सरकारी मामला जो आप देते रहते हैं, उसके बाद एक मेरे पास एक नोटिस आता है कि सर आपने हमारा डोमेन रोक के रखा हुआ, आपने जो बोलो, मैंने कहा मैंने नोटिस उसकी कॉपी दिखा दी, जहाँ जाना मैंने कहा जिस कोर्ट में जाना जाओ, मुझे 1.5 लाख रुपये चाहिए तब मैं डोमेन दूंगा, वरना आप कुछ नहीं कर सकते मेरा। मतलब ये हमारा कानून है, मतलब आईटी का बढ़िया, हाँ तो कानून है, इंडिया के कानून चलते हैं उसमें, सही बात है, उसमें इंटरनेशनल लॉ चलते हैं। This is indeed food for thought for the Election Commission. Sangwan takes pains to explain to his client that online campaigning is governed by international IT laws and not by the local Election Commission. He announces, "Hum Election Commission ke control mein nahi aate." Well, what can we say? Sangwan has said it all. Thank you for nice meeting. Acha mit hai? Yes, sir.